हेलो फ्रेंड, तो आज हम जानेंगे गले की प्रॉब्लम, जैसे कि गले में खराश हो गया या आपको बहुत ज़्यादा कफ बनता है तो आप एक होम्योपैथिक मेडिसिन यूज़ कर सकते हैं जो कि जिंजर से ही बनता है, जिसका नाम है जिंजर बर्क मदर टिंचर। तो आप इसे कैसे ले सकते हैं? हाफ कप वार्म वाटर ले लीजिए, उसमें 20 ड्रॉप जिंजर बर्क मदर टिंचर ऐड कर दीजिए और सुबह एक बार गरारा करके आप पी लीजिए, दोपहर को एक बार पी लीजिए और शाम को एक बार पी लीजिए। फिर देखिए धीरे धीरे आपका कफ का प्रॉब्लम ठीक हो जाएगा और आपका गले की खराश भी ठीक हो जाता है। और उसके साथ अगर आपको गैस का भी प्रॉब्लम है तो जिंजर बर्ग मदर टिंचर से ठीक हो जाता है। तो आप इसे गैस के प्रॉब्लम में भी ले सकते हो। और हाँ फ्रेंड, अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू।